हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। और मेरा नाम है प्रवीण कुमार। मेरा नाम है पवन कुमार। हमने आज 2 दर्जन केलों का चैलेंज लिया हुआ है, जो 1 दर्जन मैं खाऊंगा और 1 दर्जन पवन जी खाएंगे। और हम आपको जो लास्ट में रहेगा उसको बढ़िया सा गिफ्ट देंगे। आपको लास्ट वीडियो की लास्ट में बताएंगे, इसको बगैर देखे मत जाना, ठीक है ना। चलो शुरू करते हैं। I've been dreaming, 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 I've been dreaming. 1 2 3 तो दोस्तों, मैंने अपना चैलेंज 2 मिनट 31 सेकंड में कंप्लीट किया। और मैंने अपना चैलेंज 5 मिनट 29 सेकंड में पूरा किया। तो चलो चलते हैं, इसका प्यारा गिफ्ट पेश करते हैं जो इसको खाना है। देखो भाई, ये प्याज और ये 2 हरी मिर्ची जो उसको अभी खानी है, ठीक। तो चलो खिला देते हैं इनको।
दोस्तों तो उसको प्यारा गिफ्ट दिया था, उसने खा लिया है, अपना कंप्लीट कर दिया। तो दोस्तों हमारा ये चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ये हमारी जो वीडियो पसंद आई हो आपको, इसी भी अच्छी वीडियो आपके सामने लेके आएंगे। और धन्यवाद भाई। धन्यवाद।